दोस्तों आज हम लोग खेत में जा रहे हैं अपना खेत काटने के लिए और ये काटने वाली मशीन रेडी हो गई है। हम लोग चलेंगे अपना खेत काटेंगे और कैसे कटता है खेत उसके बारे में हम लोग दिखाएंगे कि क्या कट रहा है, कैसे कट रहा है। और आप लोग बने रहिए हमारे साथ, हम दिखाते रहेंगे कि कैसे मशीन का यूज़ करके काटा जाएगा। हम लोग तैयार हो गए हैं, खेत में जा रहे हैं इस समय सुबह सुबह, और आज अपना खेत काट के ख़त्म कर देंगे।